दोस्तों, क्या आपने कभी ये सोचा है कि किसी भी एयरप्लेन के ऊपर पानी मारकर उसे वाटर सैल्यूट आखिरकार क्यों दिया जाता है? अगर आप सोच रहे हो कि एयरप्लेन को ठंडा रखने के लिए ऐसा किया जाता है तो आप बिल्कुल ही गलत हो। दरअसल किसी भी एयरप्लेन को वाटर सैल्यूट देना उसके लिए एक बहुत ही स्पेशल मूवमेंट होता है। दरअसल किसी भी एयरलाइंस का प्लेन जब पहली बार अपनी उड़ान भरता है तब उसको वाटर सैल्यूट देकर सर्विस में लिया जाता है, और इसके अलावा अगर कोई प्लेन अपनी आखिरी उड़ान भरकर वापस आता है तब भी उसको वाटर सैल्यूट दिया जाता है ताकि उसके बाद ही उसे सर्विस से रिटायर किया जा सके। इसके साथ साथ वाटर सैल्यूट एयरप्लेन के अलावा उसके पायलट के लिए भी दिया जाता है, क्योंकि अगर कोई पायलट अपनी जिंदगी की पहली या आखिरी उड़ान भरता है तब भी उसको वाटर सैल्यूट दिया जाता है। वाटर सैल्यूट देने का एक कारण ये भी होता है कि अगर किसी देश का प्लेन दूसरे देश में पहली बार जाता है तब उस प्लेन का वाटर सैल्यूट देकर स्वागत किया जाता है।